अरवी, कारंजा, आस्ती, समुद्रपुर, हिंगन घाट और सेलू तालुका के 700 और राजस्थान के सीकर जिले के धोद, पिपराली, लक्ष्मणगढ़ और दांता रामगढ़ तालुका के 300 गांव में आधुनिक कृषि और विकास लक्ष्य कार्यक्रम द्वारा अग्र, बजाज फाउंडेशन और बजाज ट्रस्ट सीकर और वर्धा जिले के समस्याग्रस्त क्षेत्रों के सभी समुदायों को तकनीकी जानकारी और आवश्यक सहायता पहुंचाने का उद्देश्य रखता है। चिरंतर विकास के लिए बजाज फाउंडेशन और बजाज ट्रस्ट की मुख्य प्रवृत्तियां इस प्रकार है: जल स्रोत का विकास और संचालन, मृदा एवं जल संरक्षण, चिरस्थायी खेती, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत, महिला सशक्तिकरण, वैकल्पिक आजीविका के अवसर, क्षमतावर्धन और नेटवर्किंग, डिजाइन फॉर चेंज। जल स्रोत का विकास और संचालन। यदि वक्त पर और नियमित रूप से खेती के लिए पानी मिल जाए तो किसान को और क्या चाहिए। विदर्भ प्रदेश के किसानों में जल प्राप्ति की समस्या हल करने के लिए बजाज फाउंडेशन द्वारा तकरीबन 1960 कुओं का रिचार्जिंग, 2700 खेत तालाब, 207 किलोमीटर लंबे नाले, 135 नदी धाराओं का पुनरुद्धार, 91 चेक डैम, 1811 बोरी बंद, 1285 डीजल इंजन और 83 लिफ्ट इरिगेशन जैसे जल स्रोत को विकसित किया गया है। इसके बेहतरीन परिणाम आज किसान प्राप्त कर रहे हैं। आमच्या गावचा नाला गंदा होता, गंदगी होती, झाडे झुडपं होते, पावसाळ्याच्या पाण्याची पुराची शेतीचं नुकसान होत होतं, जे आमच्या गावामध्ये पण पाणी घुसत होतं। बजाज फाउंडेशन मार्फत आम्हाला मदत मिळाली आणि आम्हाला त्याच्यापासून बरेचसे फायदे अनुभवत आहे। बजाज फाउंडेशनमुळे हा तलाव माझा झाला तेव्हापासून माझ्या उत्पन्नात वाढ झाली। माझ्या उत्पन्नात वाढ होऊन जो माझा कर्जबाजारीपणा होता तो मिटला। या पाण्याची माझ्याजवळ बजाज फाउंडेशनने सोय केली नसती तर मी बाकीच्या शेतकऱ्यांसारखी आत्महत्या केली असती। आवश्यक जल प्राप्त होने से अब सिंचाई के दर में वृद्धि हुई है। जो जमीन बंजर जैसी थी वहां आज किसान बागवानी और फलों की खेती करने लगे हैं। जहां साल में एक बार मुश्किल से फसल होती थी वहां आज किसान 2 से 3 बार फसल लेने लगे हैं। पशुओं को भी आसानी से चारा तथा पानी मिलने की वजह से पशुपालन का दर भी बढ़ा है। खेती। भारत में खेती ही आजीविका का
मुख्य साधन है। पारंपरिक रूप से खेती करने में मेहनत ज्यादा लगने के साथ साथ पैसे भी ज्यादा खर्च होते हैं और उत्पादन कम होता है। फलस्वरूप कई किसान आर्थिक बोझ तले दबे हुए हैं। इस विष चक्र से उन्हें बचाने के लिए बजाज फाउंडेशन द्वारा आधुनिक और शाश्वत खेती की कई प्रवृत्तियां चलाई जाती हैं, जिसमें जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, वाड़ी कार्यक्रम, समन्वयित कृषि विकास प्रकल्प और उत्तम कपास निर्मित कार्यक्रम मुख्य हैं। ट्रॅक्टर या वस्तूची खूप आवश्यकता होती। एकही ट्रॅक्टर आमच्या गावामध्ये होता नाही। त्याच्यानंतर आम्ही जे गटातले सदस्य जवळपास 15 लोक, तर यांनी आम्ही असं करून ते बजेट आखलं आणि आम्ही 3 मे 2014 या तारखेला आम्ही हे जे ट्रॅक्टर युनिट खरेदी केलं। सोयाबीन वगैरे पेराचं सीजन आलं होतं, त्याच्यानंतर आम्ही मग लगेच रोटावेटर वगैरे घेतलं। तर सुरुवातीला आम्ही मे 2014ला जवळपास 1.25 लाखाचा आम्ही धंदा केला। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग कार्यक्रम में किसानों को खर्च कम हो और जमीन की उत्पादन क्षमता में वृद्धि हो, इसके लिए प्रोत्साहित किया जाता है। पानी की समस्या हल होने की वजह से आज किसान देशी गाय के गौमूत्र और गोबर से बने देसी खाद, जीवामृत और दशपर्णी अर्क का उपयोग अपनी फसल पर कर रहा है, जिसके उपयोग से जमीन में फसल उत्पादन बढ़ाने वाले मित्र कीटकों की वृद्धि हुई है और किसान को खर्च भी कम हुआ है। मार्केट में खुद जाकर फसल बेचने से आज किसान को काफी मुनाफा प्राप्त हो रहा है। कमल नयन जमनालाल बजाज फाउंडेशन के माध्यम से मैं 2 साल से जीरो बजट खेती कर रहा हूँ और उससे फसल की क्वालिटी अच्छी होती है और क्वालिटी के साथ साथ इसमें मार्केट में भी इसका काफ़ी अच्छी डिमांड है। नेचुरल फार्मिंग फसल का उत्पादन बढ़ाने के साथ साथ दीमक तथा अन्य बीमारियों की संभावना को घटाकर जमीन को ज्यादा उपजाऊ बनाता है। 389 गांव के 16,607 किसानों को नेचुरल फार्मिंग कार्यक्रम से लाभ हुआ है। संकलित खेती अंतर्गत एक ही फसल उगाने की पारंपरिक पद्धति के बदले विविध फसल उगाने की मिश्र पद्धति अपनाने से पूरी फसल नष्ट हो जाने की संभावना कम हो गई है। फलस्वरूप तुरंत आर्थिक फायदा कराने वाली बागवानी फसल के कारण किसानों को जल्दी तथा निश्चित आमदनी मिलती रहती है। बागवानी योजना और फसल परिवर्तन योजना अंतर्गत संतरे, आम, अनार और गेंदा फूल जैसी फसल लेने के लिए किसानों को प्रोत्साहित किया जाता है। इस कार्य हेतु किसानों को तकनीकी एवं आर्थिक सहायता दिया जा रहा है। उपरांत नाबार्ड संस्था के सहयोग से आदिवासी क्षेत्र में वाड़ी परियोजना का व्याप बढ़ रहा है। माझ्या इथं बजाज फाउंडेशनने वाडी दिली आहे, आंबा दिला आहे, आवळा, निंबू हे वाडी दिली आहे। विहिरीले त्याने मदत केली आहे, विहिरीले पाणी चालू आहे। माझ्याजवळ 50 म्हणजे हजाराचं उत्पन्न होईल। आता आंब्यापासून म्हणजे पिंचन मला भेटणार आहे आणि मी तर केलंच आहे, पण माझे पुढं नातू यायला काहीतरी उत्पन्न भेटणार आणि पिंचन त्याला चालू होईल। वाड़ी परियोजना अंतर्गत बंजर जमीन को भेज संरक्षण द्वारा उपजाऊ बनाकर उसमें आंतर फसल बोई जाती है। सीकर राजस्थान और वर्धा महाराष्ट्र के तकरीबन 12,455 किसानों ने इस योजना की सहायता से अच्छे परिणाम प्राप्त किए हैं। इसी तरह राजस्थान सीकर के कुछ किसानों के पास बहुत ही कम खेती लायक जमीन और पानी है। बजाज ट्रस्ट द्वारा उन्हें लटाण यानी कि मंडप खेती से सब्जियों की उत्तम फसल लेने के उपाय सिखाए जाते हैं। मुझे बजाज ट्रस्ट के माध्यम से जानकारी मिली कि मिनी ड्रिप लगाकर इसमें खेती की जा सकती है, तो इसमें मैंने लटान खेती शुरू की, जिसमें लौकी की फसल ली मैंने पहले। इस लौकी की फसल में मुझे 25,000 रुपये की इनकम हुई। सब्जियां, दूध एवं फलों को ज्यादा दिनों तक तरोताजा रखने हेतु बजाज ट्रस्ट द्वारा यहाँ कई किसानों के वहाँ बिना बिजली के काम करने वाला ग्रामीण फ्रिज का निर्माण भी करवाया गया है, जिससे किसानों की काफी समस्याएं हल हुई हैं। उपरांत राजस्थान के सीकर में बजाज ट्रस्ट द्वारा टिम्बा
यानी कि बिल्कुल अनुपयोगी 952 एकड़ पड़तर जमीन का समतलीकरण किया है, जिसके बाद उसे खेती लायक उपजाऊ जमीन बनाकर उसमें फसल ली जा रही है, जिससे किसानों की प्रति एकड़ सालाना 50,000 रुपए जितनी आय बढ़ी है। ज़मीन उबड़ खाबड़ थी पूरी ही, जिसमें न चढ़ सकते थे न उतर सकते थे। मैं मेरी खुद की बता दूं आपको, मेरी ज़मीन भी लेवल हुई है तो मैं एक पाइप लेकर वहाँ चढ़ नहीं पाता था। त्रिरत्न महिला बचत गटाचे मी अध्यक्ष आहे आणि या गटाला कमल नयन जमनालाल बजाज फाउंडेशन यांचं मार्गदर्शन आहे। यांच्या मार्गदर्शनाअंतर्गत मी आमच्या गटातील 8 महिलांनी आधी 3 फेज आटा चक्की घेतली आणि आम्ही दाल मिल घेतली आहे आणि दाल मिल आणि आटा चक्की असा आमचा उद्योग चालू आहे। कमल नयन बजाज फाउंडेशनला आम्ही आमचा गट जोडला आणि अशाच याच्यामधून मी अगरबत्ती व्यवसाय निवडला। मी महिन्याचा 6,000चा माल सेल करते, त्याला सेंटेड पण करते। कमल नयन जमनालाल बजाज फाउंडेशनकडून मला जी निधी मिळाली होती त्याच्यातून मी हा बिझनेस सुरू केला होता आणि त्याच्यातून मला भरपूर फायदाही झाला। कमल नयन बजाज फाउंडेशनचे मी आभारी मानते। एक उद्योगी महिला होण्याचा मला मान मिळाला। ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत। सफल पशुपालन के कारण वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत बायोगैस की प्रवृत्ति को भी प्रोत्साहन मिला है। पशुओं के गोबर का उपयोग बायोगैस में किया जाता है। बायोगैस की वजह से जलाऊ लकड़ियां दूर दूर से इकट्ठी करने में महिलाओं के समय और क्षमता का व्यय नहीं होता। मला हे मागच्या वर्षी गॅस मिळाल्यापासून मला काड्या आणायची स्वतः रोजदार सांगावं लागत होता। कुपामध्ये काड्यावर हात घाला लागत होते। ते शेण आम्हाला वेस्टेड मिळते, ते शेतीला आम्ही वापरलं, त्याच्यामुळे आम्हाला कोणत्याच खत घेण्याची आवश्यकता पडली नाही। और बायोगैस की वजह से ही धुआं विहीन रसोई घर मिलने से महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधित कई समस्याओं का समाधान हुआ है। हाल में 598 गांवों में बायोगैस के 3,577 प्लांट बने हुए हैं। बजाज फाउंडेशन के चिरस्थायी विकास के प्रयासों में अब बच्चों को भी शामिल किया गया है। DFC यानी कि डिजाइन फॉर चेंज प्रोग्राम के अंतर्गत बच्चे अपनी आसपास की परिस्थितियां और समस्याओं को ठीक से समझें, उसे जांचें और खुद उसका सही समाधान निकालें, इसके प्रयत्न किए जाते हैं।
इसी प्रकल्प के तहत वर्धा की सलाई कला गांव की स्कूल के बच्चों ने पानी की समस्या हल करने हेतु बजाज फाउंडेशन के साथ मिलकर एक बड़ा सा चेक डैम बना लिया, जिसका जिक्र श्री अमिताभ बच्चन द्वारा स्टार प्लस के आज की रात है जिंदगी पर भी हो चुका है। सालों पहले श्री जमनालाल जी बजाज ने आबादी का जो ख्वाब देखा था, वो वर्धा जिले के कार्य क्षेत्र के गांवों के घर घर में आज साकार होता दिखाई देता है। उन्नति का ये प्रयास अभी भी चल रहा है। लोगों की आशा, विश्वास और साहस को देखते हुए लगता है कि जब तक उन्नति के उच्चतम परिणाम प्राप्त नहीं होंगे, तब तक ये प्रयास यूं ही चलता रहेगा। उन्नति स्वयं की, उन्नति अपने गांव की और उन्नति अपने देश की।